तभी कहते हैं कि आप जानवरों से एक बार प्यार करके देखो, आपको इतना लगाव हो जाएगा कि जब ये आदमी जंगल में गया तो इसे एक पेड़ में बहुत सारे पैरट के बच्चे दिखे। आदमी से भी रहा नहीं गया और एक एक को निकालकर उन्हें उठाकर अपने घर ले आया। आदमी ने पैरट्स की इतनी ज्यादा केयर की कि बच्चे धीरे धीरे बड़े होने लगे। आदमी हर रोज इनको पपियां देता था, हर रोज इनका हालचाल पूछता था। दिन बीतते गए और पैरट्स पूरे बड़े भी हो गए, लेकिन आदमी अभी भी इनका बच्चों की तरह ख्याल रखता था। हर दिन इन्हें नई नई चीजें खाने को देना, जिसमें कि फ्रूट्स, वेजिटेबल और जूस होता था। और इतना ही नहीं, पैरट्स घर में देख देख कर बोलना भी सीख चुके थे। लेकिन बात तो ये मानने वाली थी कि आदमी इन्हें घुमाने लेके जाता था, लेकिन पैरट्स इतने अच्छे हो चुके थे कि ये कहीं नहीं भागते थे।